जो आप लोग काफ़ी बढ़ेंगे तो गाइज आगे ही बढ़ना। तो गाइज ये आपका जो भी वॉल्यूम बटन है तो गाइज ये आप फुल अप डाउन करते हो, लेकिन आपको यहाँ पर जो भी आप सॉन्ग प्ले करते हो, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको एक सॉन्ग प्ले करके दिखा देता हूँ। तो गाइज देख सकते हो यहाँ पर मेरे को सॉन्ग का जो भी साउंड है वो सुनाई दे रहा है, लेकिन आप ये जो वीडियो देख रहे हो तो गाइज ये वीडियो भी आप बिना साउंड के आपने यूट्यूब पर वीडियो देख रहे होंगे। तो गाइज अब केस है जैसे कि अपना फ़ोन का जो भी साउंड प्रॉब्लम है उसको फिक्स आउट कर सकते हो। कोई भी वीडियो का, कोई भी ऑडियो, जो भी म्यूजिक है उसका साउंड नहीं आता आपके फ़ोन पर, जितना भी आपने वॉल्यूम बढ़ा लिया या तो गाइज वॉल्यूम ही नहीं बढ़ता है। तो गाइज अब कैसे इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो, कैसे वॉल्यूम प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। ज़्यादातर जैसे कि सैमसंग फ़ोन पर ये प्रॉब्लम आता है। तो गाइज आपका कोई सा भी डिवाइस हो, रियलमी, ओप्पो, वीवो, जो भी हो, तो गाइज एक ही सेटिंग होता है। तो गाइज क्या सेटिंग है यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा, इसीलिए इस वीडियो को देखते रहना। तो गाइज चलो बिना टाइम वेस्ट करते हुए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन सारे को क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद आपको सिंपल से अपना फ़ोन का सेटिंग पर जाना होगा। फ़ोन के सेटिंग पर जाने के बाद यहाँ पर कुछ सेटिंग ओपन हो जाएगा। सेटिंग ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ तो आपको यहाँ पर साउंड का सेटिंग मिल जाएगा, और यहाँ पर आपको कहीं पर भी साउंड का सेटिंग नहीं दिखाई दे रहा है आपके फ़ोन पर। तो गाइस आप यहाँ पर डायरेक्टली जैसे कुछ साउंड सर्च कर देना। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर आपको साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट आ जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डायरेक्टली वॉल्यूम को पता करना है। तो देख सकते हो यहाँ पर मेरे को वॉल्यूम का सेटिंग मिल चुका है, इसके ऊपर टच करना है। तो गाइस यहाँ पर आपको रिंगटोन मीडिया नोटिफिकेशन सिस्टम मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। तो गाइस कोई भी यहाँ पर जैसे कि ग्राफ कुछ तरह नीचे है तो गाइस इसको फुल कर देना कुछ, जैसे कि जो भी है नोटिफिकेशन, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पर मैंने सारे को फुल कर दिया। आपका यहाँ पर बीच में है तो गाइस उसको फुल कर देना। फुल करने के बाद यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर और चेक करने का कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद आपका अपना फ़ोन का सेटिंग के होम पेज पर आ जाना है। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, अपना सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग पर आने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा नीचे जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको जैसे कि जनरल मैनेजमेंट मिलेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे जाना है। यहाँ पर आपको फिर से रीसेट का सेटिंग मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो रीसेट ऑल सेटिंग, रीसेट नेटवर्क सेटिंग, रीसेट एक्सेसिबिलिटी सेटिंग, यहाँ पर काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाएगा। तो गाइस आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है, और गाइस फिर से यहाँ पर आपको रीसेट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर स्क्रीन का जो भी पासपोर्ट है उसको डाल के कंटिन्यू करते हो, और गाइस फिर से रीसेट के ऊपर क्लिक करते हो, तो गाइस आपका फ़ोन एक बार स्विच ऑफ होगा, उसके बाद ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपका फ़ोन पर जो भी वॉल्यूम प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा। तो गाइस कुछ इतना करने के बाद आप इस प्रॉब्लम को फिक्स आउट कर सकते हो। तो गाइस चलो आज का वीडियो में कुछ इतना ही। मैंने यहाँ पर जितने भी आपको टिप्स सेटिंग बताया, सारा सेटिंग को फॉलो करना, तो गाइस 100% आपका ये प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगा।